Hello students, you are welcome in my channel Maths by Rajeshwar Chauhan. दोस्तों पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था मैट्रिक्स एंड टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस. इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द ऑपरेशन ऑन मैट्रिक्स. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. ऑपरेशन ऑन मैट्रिसेस. ऑपरेशन मैट्रिसेस के बारे में हम डिस्कस करेंगे. एडिशन ऑफ मैट्रिसेस, मल्टीप्लीकेशन ऑफ ए मैट्रिक्स बाय स्केलर, नेगेटिव ऑफ ए मैट्रिक्स, सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिसेस एंड मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिसेस. सो फर्स्ट टॉपिक इज एडिशन. इफ यू आर गिवन टू मैट्रिक्स ए एंड बी, तो ए एंड बी मीन्स वी कैन एड और सब्ट्रैक्ट एनी टू और मोर मैट्रिसेस इफ देयर ऑर्डर विल बी द सेम. यानी इन दोनों का ऑर्डर सेम होगा तभी हम मैट्रिक्स का एडिशन कर सकते हैं. सो लेट अस सपोज एडिशन ऑफ टू मैट्रिसेस ए इक्वल टू ए आई ए, बी इक्वल टू बी आई ए. देन वी हैव टू एड बोथ ऑफ बोथ द मैट्रिसेस सी इक्वल टू ए प्लस बी इक्वल टू सी आई ए, वेयर सी आई ए इक्वल टू ए आई ए प्लस बी आई ए. लेट अस टेक एन एग्जाम्पल. A equal to 2, 3, 4, 1, 2, 0 and B equal to 1, 4, 5 and 2, 3, 1. Students, आपको देख रहे हैं, आप देख रहे हो कि दोनों का ही order 2 by 3 है. तो it means हम matrix को जब हम add करेंगे तो उनका order same होना चाहिए. So, A plus B equal to A plus B. It means we have to add the corresponding elements A111, A112, A11, A122, A12, A13, say A13. So 2 plus 1, 3 plus 4, 4 plus 5, 1 plus 2, 2 plus 3, 0 plus 1. So this is equal to 2 plus 1, 3, 3 plus 4, 7, 4 plus 5, 9, 1 plus 2, 3, 2 plus 3, 5 and 0 plus 1 equal to 1. So, this is the addition of the two matrices. Now, we have to take another operation, multiplication of a matrix by scalar. Multiplication of a matrix by scalar. Let us suppose A equal to Aij of order, any order of the matrix. So K is the scalar quantity. So KA equal to K Aij of order m by n. It means multiply K in all the elements. K Aij of order m by n. For this operation we have to take an example. Let us suppose A equal to 1023. So 2A, 2 is the scalar quantity. 2A equal to 2 1023. Multiply all the elements by 2. So it means 2 and 2, 2 into 0, 0, 2 into 2, 4, 2 into 3, 6. So student, you also again, you have to take another example also. If you have to multiply by 3A, then multiply all the elements by 3. Next topic is negative of a matrix. Negative of a matrix is just like multiplication of a matrix by a scalar. Negative of a matrix is denoted by minus A. It means minus A equal to minus 1 into A. It means multiply A by scalar quantity minus 1 in all the elements. Let us take an example. A equal to this one. Then minus A equal to minus 1 into this matrix. So multiply all the elements by minus 1. So minus 1. Minus 1 into 1, minus 1, minus 2, minus 3, minus minus, plus 2, minus 4, minus 5. So this is the negative of a matrix. It means you have to multiply all the elements by minus 1. Next topic is subtraction of matrices. If A equal to Aij of m by n, B equal to Bij of m by n. This is also as like as addition. C equal to A minus B equal to Cij of order m by n, where Cij is denoted as Aij minus Bij. Now, let us take an example. It means C equal to A plus minus 1 into B.
It means you have, if you have to find out the value of A minus B, then this is the addition of two matrices A and minus B. Let us take an example. A equal to 2, 3, 1, 4 and B equal to minus 1, 5, 2, 6. Order of both the matrices are same. 2 by 2, 2 by 2. So A minus B. A minus B equal to A minus B. But before this, you have to find out the value of minus B. It means A plus minus B. It means multiply all the elements by minus 1. So this is minus 1 into minus, plus 1, minus 5, minus 2 and minus 6. So this is equal to 2 plus 1. 3 minus 5, that is minus 2, 1 minus 2, this is minus 1, and 4 minus 6, this is also minus 2. Okay, now the next topic is multiplication of two matrices. So let us take this next topic is multiplication of two matrices. Let us suppose A equal to Aij of order n by n, B equal to Bij of order p by q. Dosto, जब हम मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिक्स निकालते हैं तो उसमें ऑर्डर सेम होना जरूरी नहीं है. व्हाट इज द कंडीशन फॉर फाइंडिंग द मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिसेस. लेट अस सपोज ए इज ऑफ ऑर्डर m बाय n एंड b इज ऑफ ऑर्डर p बाय q. तो इट मींस a b इज डिफाइंड ओनली इफ n इक्वल टू p. इट मींस नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स. सिमिलरली इफ बी ए इज डिफाइंड, बी ए मीन्स जब हम बी ए फाइंड आउट करेंगे तो इसका मतलब बी पहले आ गया. बी का ऑर्डर क्या है? पी बाई क्यू. और ए बाद में आया और ए का ऑर्डर कितना है? एम बाई एन. तो इट मीन्स नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ सेकेंड मैट्रिक्स. क्लियर? सो दिस इज बी ए एंड द ऑर्डर इज वॉट. ए बी जब हम निकालेंगे तो ए बी का ऑर्डर कितना हुआ? ए बी का ऑर्डर का मतलब हुआ कि यहां पे था एम बाई एन और ये पी बाई क्यू. तो इसका ऑर्डर जो ये होगा एन और पी सेम होगा. तो इट मीन्स जो ऑर्डर इसका बचेगा वो बचेगा आपका एम बाई क्यू. क्लियर? और अगर हमें बी ए निकालना है तो बी ए का मतलब हो गया इसका ऑर्डर कितना है बी का? पी बाई क्यू. और ए का ऑर्डर कितना है? एम बाई एन. तो ये इक्वल होना चाहिए. तो जो सेम रिजल्टेंट बनेगा उसका जो ऑर्डर आएगा वो आएगा आपका पी बाई एन. फॉर दिस लेट अस सपोज इफ ए इक्वल टू 2 1 5 3 4 6 एंड बी इक्वल टू 1 0 2 5. लेट अस सपोज ए बी. ए बी मीन्स ए इंटू बी. ए का ऑर्डर कितना है? फर्स्ट सेकेंड, टू रोज थ्री कॉलम. इट मीन्स ऑर्डर इज 2 by 3 एंड बी का ऑर्डर है 2 by 2. तो देखिए जरा ध्यान से, इसके नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं? 3. इसके नंबर ऑफ रोज कितने हैं? 2. इट मीन्स 3 इज नॉट इक्वल टू 2. सो ए बी इज नॉट डिफाइंड. ए बी इज नॉट डिफाइंड. क्लियर? नाउ बी ए. बी ए इज बी इंटू ए. ऑर्डर इज 2 by 2 और इसका ऑर्डर है 2 by 3. तो नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ रोज इन सेकेंड मैट्रिक्स. इट मीन्स ए बी ए, बी ए इज डिफाइंड. इज इट क्लियर? और अब जो इसका मल्टीप्लीकेशन का तरीका है, मल्टीप्लीकेशन का तरीका होता है, इसमें प्रोसीजर होता है रो बाई कॉलम. रो बाई कॉलम का मतलब क्या है कि यू हैव टू टेक फर्स्ट रो ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स एंड फर्स्ट कॉलम ऑफ सेकेंड मैट्रिक्स. कितने एलिमेंट है इसमें? 2. इसमें कितने एलिमेंट है? 2. तो यू हैव टू मल्टीप्लाई द करस्पॉन्डिंग एलिमेंट एंड देन यू हैव टू टेक द एडिशन. इट मीन्स 1 into 2 plus 0 into
3. That is first row, first column. It means A11. अब हम लेते हैं first row, second column. First row, second column. तो it means A12. A12 इधर आएगा, इधर आएगा, इधर आएगा. तो it means 1 into 1 plus 0 into 4. फिर first row, third column. A13. तो it means 1 into 5. प्लस 0 into 6. ओके, सिमिलरली सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम इट मींस 2 into 2 प्लस 5 into 3. फिर फर्स्ट सेकेंड रो सेकेंड कॉलम A22 2 into 1 प्लस 5 into 4. फिर सेकेंड रो थर्ड कॉलम 2 into 5 प्लस 5 into 6. क्लियर? सो दिस इज इक्वल टू 1 into 2 प्लस 0, 1 प्लस 0, 5 प्लस 0 एंड 4 प्लस 15, 2 प्लस 20 and 10 plus 30. So this is equal to 2, 1, 5, 19, 22, and 40. And the order of this matrix is, this will be cancelled out. So order of the matrix, resultant matrix is 2 by 3. So this is the product of two matrices. Let us take another example. A equal to this one and B equal to this one. The order of this matrix is 3 by 3 and also the order of matrix 3 by 3. It means they are the square matrix. It means A, B and B A both are defined. It means जो square matrix होते हैं उनके लिए दोनों product A, B, B और B A दोनों defined होते हैं, क्योंकि इसमें number of rows और number of columns equal आते हैं. हम अगर एक एग्जांपल ये ले, मान लीजिए कि इसका 2 by 3 है और इसका 3 by 2, दो मैट्रिक्स अगर हम लेते हैं A equal to and B equal to, इसका 2 by 3 और इसका 3 by 2 है, तो ये दोनों ही पॉसिबल होंगे. इट मींस AB का जो ऑर्डर आएगा वो आपका ये A और B है, तो दोनों सेम है, तो इसका ऑर्डर बचेगा 2 by 2. और अगर हम BA लेते हैं तो BA का मतलब हो जाएगा पहले मैट्रिक्स का ऑर्डर आएगा 3 by 2 अब की बार, और इसका मैट्रिक्स का ऑर्डर आएगा 2 by 3. तो ये 2 भी सेम हो जाएगा, तो जो BA का ऑर्डर आएगा वो आपका 3 by 3 बचेगा. इज इट क्लियर? सो नाउ टेक दिस वन. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू मल्टीप्लाई रो बाय कॉलम. इट मींस 1 into 2 प्लस 0 into -1 प्लस 4 into 0. फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम 1 into -1, 0 into 3 और 4 into 5. फर्स्ट रो थर्ड कॉलम 1 into 5, 0 into -2 एंड 4 into -3. Similarly, second row, first column, 2 into 2 plus 5 into -1 plus 3 into 0. Second row, second column, 2 into -1 plus 5 into 3 plus 3 into 5. Similarly, second row, third column, 2 into 5 plus 5 into -2 प्लस 3 into -3. सिमिलरली थर्ड रो फर्स्ट कॉलम 3 into 2 प्लस 4 into -1 प्लस 1 into 0. फिर थर्ड रो सेकेंड कॉलम 3 into -1 प्लस 4 into 3 प्लस 1 into 5. थर्ड रो थर्ड कॉलम 3
into 5 plus 4 into minus 2 plus 1 into minus 3. So this is equal to 2 plus 0 plus 0 minus 1 plus 0 plus 20, 5 minus 0 minus 12, 4 plus minus 5 plus 0 minus 2 plus 15 plus 15, 10 minus 10 minus 9, and this is 6 minus 4 plus 0 minus 3 plus 12 plus 5, 15 minus 8 minus 3. So this is equal to 2, 19 minus 7 minus 1, 28 minus 9, 2, 12 by 17 minus 3, 14, or 8 or 3, 11, that is equal to 4. So order is 3 by 3. So this is the multiplication of two matrices. So students, आज की इस वीडियो में हमने आपने देखा कि ऑपरेशन और मैट्रिक्स के बारे में डिस्कस किया. ऑपरेशन और मैट्रिक्स में सबसे पहले आपको बताया एडिशन ऑफ मैट्रिसेस, उसके बाद आपको बताया मैंने स्केलर मल्टीप्लिकेशन इन अ मैट्रिक्स, यानी मल्टीप्लिकेशन ऑफ ए मैट्रिक्स बाय अ स्केलर क्वांटिटी. थर्ड वन निगेटिव ऑफ मैट्रिसेस, फोर्थ वन सब्ट्रैक्शन ऑफ टू मैट्रिसेस, एंड द लास्ट वन इज मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू मैट्रिक्स. स्टूडेंट इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द टू टॉपिक, स्पेशली ट्रांसपोज ऑफ ए मैट्रिक्स एंड इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स. और बोर्ड की दृष्टि से, बोर्ड की उससे ये दोनों ही टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. बोर्ड के एग्जाम्स उठाकर देखिएगा स्टूडेंट्स, ये दोनों ही टॉपिक्स में से, स्पेशली इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स में से एवरी ईयर 6 मार्क का क्वेश्चन आता है मोस्टली. सो हमारी नेक्स्ट वीडियो देखना ना भूले. सो थैंक यू वेरी मच. हाँ दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और हमारे चैनल मैथ्स बाय राजेश्वर चौहान को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके. धन्यवाद. आपका दिन शुभ हो.